बोलो। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं YouTube चैनल से आपको सर्दी और खांसी के बारे में बताने जा रहे हैं। ठंड के मौसम में सर्दी खांसी की समस्या आमतौर पर देखने को मिलती है और इस समय ब्रोंकाइटिस, जो खांसी और सर्दी के कारण ब्रोंकाइटिस होता है, सांस फूलना, सीना में जलन, सर दर्द, बलगम बनना, ये सब लक्षण देखा जाता है। और इसका उपाय अपने घर पे भी कर सकते हैं। हल्का गुनगुना पानी ले सकते हैं। मौसम के हिसाब से आप घर पर रहिए। ठंडा के मौसम मत निकलिए बाहर। इसमें जो भी बीमारी, जो खांसी और सर्दी हो रहा है, वो एक फेफड़े, सांस में जलन और ब्रोंकाइटिस ट्यूबस सूजन की भी कहा जाता है। ब्रोंकाइटिस दो तरह के होते हैं, एक्यूट ब्रोंकाइटिस और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। दोनों में केवल समय और दशा अंक होता है। एक्यूट ब्रोंकाइटिस की बात करें तो यह धुएं, वायु प्रदूषण, तंबाकू के धुएं जैसी चीज़ों के बीच सांस लेने की वायरस के कारण होता है। कुछ इसका मेडिसिन भी है जो आप ले सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप लिमराइजर घर पर ले सकते हैं, भाप ले सकते हैं। इसका मेडिसिन मेन है जो लिम्बुसलाइड है, मोन्टिना एल, जो हर समय आप ले सकते हैं। अगर नहीं ठीक होता है, एक बार हमसे संपर्क करें और कमेंट करें।